अगर आप लोग अपनी खांसी को, कफ़ को फ़ौरी तौर पर ठीक करना चाहते हैं, 1 चम्मच लें घी। उस घी को आप हल्की आंच पर गरम कीजिए। जब वो गरम हो जाए, पिघल जाए तो उसको आंच बंद कर दीजिए और 2 लौंग उस चम्मच पे जो जिसमें आपने घी को गरम किया उसमें डालिए। और जब ये ठंडा हो जाए तो उस लौंग को निकाल कर घी को पी लीजिए या पिला दीजिए। तो इससे फ़ौरन आपकी खांसी, सख्त से सख्त खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी।